हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे आप आर के स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में यूपी ट्रिपल मंडी परिषद परीक्षा के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता 30 मई को इसकी परीक्षा कंडक्ट कराई गई थी और अब बारिश के रिजल्ट की। तो रिजल्ट आपका कब तक आ जाएगा, ये एक बड़ी आप सभी के लिए इसमें खुशखबरी है। साथ में दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस को जानने वाले हैं पोस्ट वाइज कि पोस्ट वाइज आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। साथ में दोस्तों काफ़ी अभ्यर्थी लगातार कमेंट कर रहे थे कि इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है। जैसे कि आप सभी को बता दें 400 नंबर की आपकी परीक्षा थी, 200 क्वेश्चन थे और 2 नंबर का एक क्वेश्चन था। ठीक, तो 400 में से आपके कितने नंबर होने चाहिए। जनरल ओबीसी एससी एसटी फीमेल कैंडिडेट और फ्रीडम फाइटर एक्स सर्विसमैन जितने भी हैं सभी की यहाँ पर बात करेंगे। साथ में दोस्तों यहाँ पे यूपी ट्रिपल एस ने कुछ पोस्टों के लिए आपका टाइपिंग टेस्ट भी मांगा है। तो कौन कौन सी पोस्ट को जो है आपका टाइपिंग टेस्ट होगा और कौन कौन सी पोस्ट का आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अभी आपको बताने वाला है कि अगर आपके इतने नंबर्स आए हैं तो आप बिल्कुल भी जो है बिना सोचे समझे टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि टाइपिंग में थोड़ा टाइम लगेगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों की यहाँ पर टाइपिंग होनी है। तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, सभी अपडेट्स को इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर चैनल पर पहले विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको एक नोटिफिकेशन के माध्यम से समय समय पर अपडेट मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम यूपी ट्रिपल एस मंडी परिषद की वैकेंसी डिटेल्स को जान लेते हैं। कौन कौन सी आपकी पोस्ट थी, इसमें 6 तरीके की, जैसा कि आप सभी को पता पोस्ट है यहाँ पर दिया नेम ऑफ द पोस्ट, इधर वैकेंसी दी है। तो सबसे पहले पोस्ट थी आपकी स्टेनोग्राफर की थी, जिसमें कि आपकी 10 पोस्ट खाली थी। जूनियर असिस्टेंट की थी, इसमें 35 पोस्ट आपकी इसमें थी। और अकाउंटिंग क्लर्क की आपकी 48 यहाँ पर जगह थी। उसके बाद मार्केट सुपरवाइजर की आपकी 10 यहाँ पर पोस्ट थी। वहीं आपको मार्केट इंस्पेक्टर यानी अमीन की जो थी 181। तो कुल मिलाकर यहाँ पर कहें यूपी ट्रिपल एस मंडी परिषद की जो आपको रिक्वायरमेंट थी वो 284 पोस्टों के लिए थी यहाँ पर। अब देख लेते हैं अपने परीक्षा पैटर्न क्या था। तो आप सभी को पता है 4 आपको जो है रीजनिंग, जीके और आपका अर्थमेटिक, जनरल साइंस और साथ में आपका हिंदी। ठीक, तो चारों पोर्शन से आपके क्वेश्चन आए थे 50-50 और तो टोटल मिला के आपका 2 नंबर का यहाँ पर 200 क्वेश्चन थे। 50 आपके रीजनिंग के थे, 50 जनरल नॉलेज के थे, जनरल साइंस एंड अर्थमेटिक के 50 क्वेश्चन थे और जनरल हिंदी के 50 क्वेश्चन थे। तो 200 क्वेश्चन थे यहाँ पर टोटल और एक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का था। तो 2 इंटू आपका जो है हो जाएगा 400। तो 400 का आपको जो है एक आपको जो टोटल पेपर था। ठीक, तो अब आपको जो है डिपेंड करेगा कि आपने 400 में से कितने मार्क्स गेन किए हैं। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। दोस्तों आपको पोस्ट वाइज सिलेक्शन क्या रहेगा। तो आपको सबसे पहला पोस्ट है स्टेनोग्राफर की, इसमें आपका रिटन एग्जाम होगा प्लस टाइपिंग टेस्ट होगा। टाइपिंग टेस्ट सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा। ठीक, इसका आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है टाइम के अकॉर्डिंग ही। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ठीक, 3 आपका स्टेप में जो है स्टेनोग्राफर वैकेंसी के लिए आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। पहले रिटन एग्जाम, सेकंड टाइपिंग टेस्ट और उसका थर्ड आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ठीक, टाइपिंग टेस्ट का अलग से एक वीडियो आपको बना दूंगा सेपरेट, जिसमें कि आपको बता दूंगा पूरे डिटेल बाई कि क्या क्या आपको जो है करना है उसमें टाइपिंग टेस्ट में। सेकंड आपकी पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट यानी जनरल रिक्वायरमेंट की। तो इसमें आपको रिटन इसमें भी आपको जो है रिटन एग्जाम तो हो ही गया है, टाइपिंग टेस्ट होगा, सिर्फ क्वालिफाइंग करना है और साथ में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। इन 2 पोस्टों के लिए तीनों आपका प्रोसेस रहेगा। बात करते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट पोस्ट की। नेक्स्ट पोस्ट हमारी अकाउंट्स क्लर्क की। तो इसमें दोस्तों आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, सिर्फ आपका रिटन एग्जाम तो हो ही गया है। उसके बाद इसमें सीधा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसका आपका जो बाद जो है आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक, इसमें कोई आपका दिक्कत नहीं है, इसमें टाइपिंग टेस्ट आपका नहीं होने वाला है आपका अकाउंट्स क्लर्क में। नेक्स्ट पोस्ट है मंडी इंस्पेक्टर यानी अमीन की। तो इसमें आपका जो है इसमें भी आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा, सिर्फ आपका रिटन एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ठीक, उसके बाद जूनियर असिस्टेंट स्पेशल रिक्वायरमेंट में इसमें भी आपका 3 प्रोसेस रहेगा सिलेक्शन का। पहला रिटन एग्जाम तो हो ही गया है, दूसरा आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा और थर्ड आपका इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। मंडी सुपरवाइजर ग्रेड 2, इसमें भी आपका जो है टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा। तो 1 2 3 4 5 6, ठीक 6 में आपका है। तो 3 में आपका जो है टाइपिंग रिटन एग्जाम, टाइपिंग टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और 3 में आपका रिटन एग्जाम के बाद सीधा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लिया जाएगा। ठीक, तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस सभी पोस्टों के लिए। तो अब फ्रेंड्स बात करते हैं यूपी ट्रिपल एस मंडी परिषद के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में कि आपके एक्सपेक्टेड कट ऑफ कैटेगरी वाइज क्या रह सकती है। 400 नंबर, जैसे बता दिया कि 400 नंबर की आपकी टोटल परीक्षा थी। ठीक, 200 क्वेश्चन थे। तो काफ़ी इस पर वर्क करने के बाद और जो सर्वे करने के बाद यहाँ पर निष्कर्ष निकल गया, उसको देखते हुए यहाँ पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ तैयार किया गया आपकी कैटेगरी वाइज का। ठीक, कितना भी वर्क किया हमने, लेकिन दोस्तों इसको एक्सपेक्टेड कहेंगे क्योंकि ऑफिशियल तो आपका जब नोटिस में आएगा तभी आपका जो एक्सपेक्टेड जो ऑफिशियल माना जाएगा। ठीक, एक्सपेक्टेड कट ऑफ यहाँ पर सबसे पहले हम जनरल या अनरिजर्व कैटेगरी की बात करते हैं। कितना मार्क्स होने चाहिए, 270 से 283 यहाँ पर नंबर होने चाहिए आउट ऑफ 400। ठीक, 400 में से अगर आप कितने नंबर्स हैं तो प्लस माइनस दोस्तों यहाँ पर 2 या 3 नंबर आप मान के चलिए, क्योंकि इतना जो है एक्यूरेट हम बता सकते हैं, इससे ज़्यादा आप देखने को डिफरेंस नहीं मिलेगा। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी का 271 200 यानी 270 से आपका 275 तक आपको होने चाहिए। ठीक, तो मैंने आप प्लस माइनस आपको बता ही दिया, इतना आप डिफरेंस मानिए। 271 से 275 तक अगर 76 तक अगर आपके नंबर हैं ओबीसी कैटेगरी से, तो आप जो है बिल्कुल श्योर हैं आप जो टाइपिंग टेस्ट के लिए। अब वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपने कौन कौन सी पोस्ट के लिए आवेदन किया है, मैंने आपको बता ही दिया। अगर आपके 3 नंबर्स हैं
तो आपका सीधे डॉक्यूमेंट वर्जन है तो अच्छी बात है। अगर टाइपिंग टेस्ट है तो आप टाइपिंग टेस्ट की जो है प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए। SC कैटेगरी की बात करें तो SC कैटेगरी 253 से 258 नंबर होने चाहिए। ये दोस्तों सब आपका जो कट ऑफ तैयार किया गया है, एक आपका जो है पेपर लेवल देखने के बाद सब कुछ जो है देखने के बाद यहाँ पे जो है तैयार किया गया है। तो 253 से 258 मार्क्स होने चाहिए SC कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो, ठीक। आउट ऑफ कितना 400 में से। ST कैटेगरी की बात करें तो ST कैटेगरी 241 से 247 मार्क्स होने चाहिए, ठीक, आपको क्वालिफाई करने के लिए। उसके बाद वुमेन यानी फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो 267 से 273 नंबर इनका होने चाहिए, ठीक। प्लस माइनस 2 आप मान सकते हैं, यहाँ पर ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। तो ये आपकी कट ऑफ है। अगर आपने इतने नंबर्स आपके आ रहे हैं, ठीक, परीक्षा में, तो अगर आपका सीधा डॉक्यूमेंट वेरिएशन है तो आप सीधे डॉक्यूमेंट वेरिएशन जो उस पर भी आपको एक ऑलरेडी एक जो है वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं। और उसके बाद अगर आप जो है आपका टाइपिंग टेस्ट है इसका रिजल्ट आने के बाद तो आप टाइपिंग टेस्ट के लिए जो है प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए, तैयारी आप स्टार्ट कर दीजिए। क्योंकि हिंदी में थोड़ा इंग्लिश में टाइपिंग नहीं, इंग्लिश की टाइपिंग समय नहीं लगेगा, लेकिन हिंदी की टाइपिंग में आपका थोड़ा बहुत जो है टाइम लग सकता है। इसलिए टाइपिंग जो है अभी से स्टार्ट कर दीजिए अगर आपके जो है इतने नंबर्स आपने गेन किए हैं तो, ठीक। तो ये आप सभी के लिए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे, जैसे कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ, सिलेक्शन प्रोसेस और आपका क्या जो पेपर था, कौन कौन सी पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट होना है, कौन सी नहीं होना है। अब बात करते हैं दोस्तों आपका रिजल्ट कब तक आएगा। तो दोस्तों ये रही जो आयोग की तरफ से कुछ खबर मिल पा रही है स्रोत के माध्यम से, तो फरवरी में ही आपका जो इसका रिजल्ट आने की काफ़ी 100% जो है संभावना जताई जा रही है कि फरवरी की आपका किसी वीक में लास्ट वीक तक आपका जो है इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा UPSSC की तरफ से, ठीक। तो आप जो है इसी से निश्चिंत रहिएगा। बाकी आप टाइपिंग टेस्ट के लिए जो कट ऑफ बता दिया अगर उतने नंबर आपने आए हैं आपके, तो आप जो है टाइपिंग टेस्ट शुरू कर दीजिएगा, ठीक। तो ये सब आप सभी के लिए आपको फरवरी में आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो ये आप सभी के लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर दोस्तों जाते जाते चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाले हर अपडेट की जानकारी सबसे पहले आपके मोबाइल पर एक नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।